नमस्कार दोस्तों, आप सभी का प्राण टेक्निकल के इस चैनल में स्वागत है। और आज की इस वीडियो में अनबॉक्स करने वाले इस नोकिया 6.1 प्लस के फोन को। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो फ्रंट पे आपको मिल रहा है एक नोकिया का लोगो मिल जाता है लिखा हुआ, और यहाँ पे फोन जो है हमारा नोकिया 6.1 प्लस का उसकी फिगर दी गई है। नीचे है एंड्रॉयड 1 और लेफ्ट की तरफ नोकिया 6.1 प्लस, और इधर पे नोकिया 6.1 प्लस और इधर तो ब्लैंक है। और पीछे जो दी गई है फोन की पिक्चर, और यहाँ पे कुछ स्पेसिफिकेशन फोन के बारे में कि इसकी डिस्प्ले साइज जो है वो 5.8 इंच का फुल HD प्लस डिस्प्ले है, और जो रियर कैमरा है वो आपको मिलता है 16 मेगापिक्सल प्लस 5 मेगापिक्सल का, और जो फ्रंट कैमरा है वो भी आपको मिलता है 16 मेगापिक्सल का। और यहाँ पे आपको बहुत ही मोड मिलता है, मीन्स आप फ्रंट और रियर कैमरा को दोनों साथ में एक ही साथ यूज कर पाएंगे। वो भी आप चाहे तो लाइव स्ट्रीमिंग के दौरान भी आपसे कर पाएंगे यूज। और यहाँ पे जो प्रोसेसर है वो आपको मिलता है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का 636 प्रोसेसर। और यहाँ पे नोकिया 6.1 प्लस और पीछे कुछ इंफॉर्मेशन दी गई है फोन के बारे में, और कुछ तो खास है नहीं। तो दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल पे सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज और सब्सक्राइब कर दे, और साथ ही उस बेल को प्रेस कर दे ताकि मैं अपने चैनल जितने वीडियो अपलोड करूँ वो नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और सबसे पहले से आप देख पाए। तो चलिए जल्दी से करते हैं इस बॉक्स को अनबॉक्स और देखते हैं कि हमारे सामने क्या क्या निकल के आता है बॉक्स से बाहर। तो चलिए निकालते हैं इस बॉक्स के अंदर के कंटेंट को, देखते हैं कि हमारे अंदर क्या क्या देखने को मिलता है। तो मैं आपको बता दूं कि मैं इस बॉक्स को पहले ऑलरेडी अनबॉक्स कर चुका था, लेकिन मैं आपको दिखाने के लिए फिर से आपको अनबॉक्स करके दिखा रहा हूँ कि इसके अंदर भी क्या क्या देखने को मिलता है। तो यहाँ पे है जो वो हमारा मेन फोन यहाँ पे वो रखा हुआ मिल जाता है, तो इसे रखते हैं साइड पे। और यहाँ पे एक सिम इजेक्टर टूल, और यहाँ पे कुछ नोकिया की जो बुकलेट दी गई है, पेपर वर्क है, और यहाँ पे तो कुछ है नहीं इस कंपार्टमेंट में। और यहाँ पे आपको देखते हैं कि क्या क्या इसके अंदर देखने को मिलता है। हमें इसके अंदर एक ईयरफोन देखने को मिलता है। चलिए तो मैं आपको ईयरफोन की क्वालिटी भी दिखा देता हूँ ओपन करके, इसकी क्वालिटी कैसी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो ईयरफोन की क्वालिटी काफ़ी नॉर्मल क्वालिटी है, जैसे कि आपने पहले वाले नोकिया फोन्स में देखे होंगे, काफ़ी लो क्वालिटी दी गई है। और देखते हैं कि इसके अंदर हमें क्या क्या देखने को मिलता है। यहाँ पे एक USB Type-C केबल देखने को मिल जाता है हमें इसके अंदर, और एक इसके अंदर एक एडाप्टर। तो मैं एडाप्टर की बात करूँ यहाँ रेटिंग की, तो यहाँ पे आपको मिल जाता है 5 वोल्ट 2 एम्पेयर का जो है वो यहाँ पे हमें एडाप्टर मिल जाता है। यहाँ पे जो मोबाइल है वो फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है, लेकिन हमें यहाँ पे फास्ट चार्जिंग देखने को नहीं मिलता है। तो चलिए इन सबको रखते हैं साइड पे और आते हैं हमारे मेन कंटेंट पे। तो हमारे पास जो है फ़ोन कुछ इस तरह से निकल के आता है। तो मैं यहाँ पे लुक की बात करूँ तो ये काफ़ी मुझे प्रीमियम लुक दे रहा है, काफ़ी यहाँ पे अच्छा सब आपको हैंड में होल्ड करने पे लगेगा नहीं कि आपने 16,000 में इतना अच्छा फ़ोन एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं जो फ़ोन की बिल्ड क्वालिटी वो काफ़ी अच्छी है। आप देख सकते हैं जो ब्लैक कलर में ये फिनिश दी गई वो भी बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव है। और मैं यहाँ पे फ्रंट की बात करूँ तो यहाँ पे आपको एक नॉच देखने को मिलेगा, और जो डिस्प्ले है वो 5.8 इंच का फुल HD डिस्प्ले है। और फ्रंट पे आपको 16 मेगापिक्सल कैमरा, और यहाँ पे एक ईयरपीस, और नीचे आपको नोकिया की ब्रांडिंग देखने को मिलती है। और बॉटम की तरफ मूव करें तो यहाँ पे आपको मिलता है USB Type-C, और यहाँ पे एक स्पीकर ग्रिल, और यहाँ पे एक माइक्रोफोन का दिया गया है स्पेस। और राइट की तरफ मूव करें तो यहाँ पे आपको मिलता है वॉल्यूम रॉकर, और उसके जस्ट नीचे मिलते हैं आपको पावर ऑन ऑफ की। और टॉप की और बात करें तो यहाँ पे आपको मिलता है 3.5 mm का ऑडियो जैक, और उसके बगल में नॉइस कैंसिलेशन। और लेफ्ट की तरफ में मिलता है यहाँ पे एक सिम ट्रे। तो जल्दी से ओपन करके देख लेते हैं कि ये हाइब्रिड सिम स्लॉट है या फिर नहीं है। तो चलिए इसे जल्दी से निकाल के देख लेते हैं कि ये किस तरह का सिम ट्रे है यहाँ पे। तो आप यहाँ पे सिम भी देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको एक हाइब्रिड सिम ट्रे देखने को मिलता है। यहाँ पे आप अपने 2 सिम यूज कर सकते हैं, या तो फिर आप एक सिंगल सिम और फिर साथ एक माइक्रो SD कार्ड यूज कर सकते हैं। और अगर बैक की और मूव करें तो यहाँ पे आपको मिलता है 16 मेगापिक्सल का बैक कैमरा, और फिर साथ 5 मेगापिक्सल का एक
कैमरा जो कि डेप्थ सेंसिंग कैमरा है, और उसके नीचे जस्ट बिलो मिलता है आपको एक फ्लैश, और उसके जस्ट नीचे है आपको मिलता है एक फिंगरप्रिंट, और उसके नीचे नोकिया की ब्रांडिंग, और उसके नीचे मिलता है आपको एंड्रॉयड 1। और मैं बात करूँ इस फ़ोन के बारे में तो मुझे एक काफ़ी अच्छा लुक दे रहा है, काफ़ी अच्छा स्टाइलिश लग रहा है मुझे देखने में। आपको काफ़ी प्रीमियम फील देगा जब भी आप इसे हैंड पे होल्ड करेंगे। काफ़ी स्टाइलिश है ये फ़ोन। और तो चलिए जल्दी से कर लेते हैं बूट। तो ये जब तक बूट होता है मैं आपको बता दूं कि इसमें आपको मिलता है 4 GB की रैम और 64 GB की इंटरनल, और इसमें जो बैटरी है वो 3050 mAh की बैटरी है, और इसमें जो है वो स्टॉक एंड्रॉइड के साथ आता है। और ये नोकिया का पहला फ़ोन है जिसमें आपको मिलता है एक नॉच वाला फ़ोन, और इसमें जो है आपको मेजर अपडेट्स है जो है 2 ईयर्स तक मिलते रहेंगी, और जो सिक्योरिटी अपडेट है वो 3 ईयर्स तक आपको मिलेगी। और इसमें जो है फास्ट चार्जिंग का इसमें फीचर्स दिया गया है, और लेकिन आपको जो चार्जर वो फास्ट चार्जिंग चार्जर नहीं मिलता है, और ये आपके फ़ोन को 50% चार्ज कर देगा 30 मिनट में, ऐसा नोकिया वालों का दावा है। और इसमें आपको एक USB Type-C मिल जाता है जो कि अच्छी बात है। तो हमारा फ़ोन है वो बूट हो चुका है, और अब मैंने अपना फिंगरप्रिंट सेटअप कर चुका है। तो चलिए इसे करते हैं अनलॉक। वहाँ पे मैंने कुछ ऐप्स को है वो इंस्टॉल करके रखा हुआ है। तो आप देख सकते हैं जो यहाँ पे इसकी क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो इसकी ब्राइटनेस है मुझे काफ़ी अच्छा लुक देता है, काफ़ी ब्राइट है डिस्प्ले, काफ़ी क्रिस्पी लग रहा है, आप मुझे देखने में बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव। चलिए तो इसकी ब्राइटनेस थोड़ा सा इंक्रीज कर लेते हैं, और ये देख सकते हैं कि आपका जो फ़ोन है काफ़ी स्टाइलिश देखने को लगता है। और इसके जो कलर की बात करें मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लुक दे रहा है, और इसकी जो वेट है वो भी काफ़ी लो वेट है। इसकी व्यूइंग एंगल भी काफ़ी वो है जो बहुत ज़्यादा अच्छी है। आप यहाँ पे कलर की सैचुरेशन भी देख सकते हैं कितने अच्छा ये आपको दे रहा है। और इसमें जो आपको स्टॉक एंड्रॉइड देखने को मिलता है। चलिए जल्दी से जाते हैं सेटिंग के और वहाँ देखने के हमें क्या क्या देखने को मिलता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसमें आपको जो है एंड्रॉइड वर्जन वो 8.1.0 मिलता है, और जो सिक्योरिटी पैच का है वो 1 अगस्त 2018 का है। तो आपको उसमें अपडेट की कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं, क्योंकि इसमें आपको रेगुलर अपडेट्स मिलते रहेंगे। और चलिए स्टोरेज पे चलते हैं, और स्टोरेज की बात करें तो अभी मेरे फ़ोन पे 18.84 GB जो है वो यूज हो चुका है। और क्योंकि मैंने इसमें कुछ ऐप्स इंस्टॉल करके रखा हुआ है, कुछ वीडियो डाल के रखा हुआ है। यहाँ इस स्टॉक एंड्रॉइड की बात करें तो मुझे अभी तक तो ये काफ़ी अच्छा लग रहा है, और काफ़ी ये स्मूथ है, रिस्पॉन्सिव है इसकी डिस्प्ले। तो चलिए जल्दी से इसके कैमरा को हम ओपन कर लेते हैं और देखते हैं कि हमें कैमरा में क्या क्या देखने को मिलता है। चलिए लेते हैं एक पिक्चर्स और देखते हैं कि हमें कैसा देखने को मिलता है यहाँ पे। तो यहाँ पे करते हैं फ्लैश को ऑफ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो इसकी जो क्वालिटी है वो भी काफ़ी ज़्यादा है, यहाँ पे अच्छी है। यहाँ पे कैमरा की क्वालिटी आप देख सकते हैं। तो और यहाँ पे क्या क्या फीचर्स देखने को मिलता है, आप इसमें लाइव बुके मोड भी दिया गया है, पेनोरामा भी है, और आप मैनुअल में भी कैमरा को यूज कर सकते हैं। और फिर आपको ब्लूटूथ का भी ऑप्शन मिल जाता है कि अगर आप चाहे तो दोनों कैमरा एक साथ यूज कर सकते हैं। और यहाँ पे फ्रंट कैमरा में भी आप स्विच कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि इसकी फ्रंट कैमरा की भी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, और इसमें भी आपको जो फ्रंट कैमरा में है वो भी आपको बुके मोड मिल जाता है। इसमें चाहे तो आप फ्रंट कैमरा में बुके मोड आराम से यूज कर सकते हैं, और यहाँ पे भी आपको ब्यूटी मोड भी देखने को मिल जाता है। तो मैं इसकी पूरी कैमरा की मैं पूरा डिटेल से वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा हो सके तो चलिए मैं यहाँ पे अपना फिंगरप्रिंट सेटअप करके रखा हुआ इस फ़ोन पे। तो इसे टेस्ट कर लेते हैं फिंगरप्रिंट ये कितना एक्यूरेट है। तो मैंने क्या इसे टच और ये हो गया एक अनलॉक। तो ये काफ़ी इंस्टेंटली अनलॉक हो जा रहा है। नहीं ये थोड़ा सा जो टाइम ले रहा है, कुछ सेकंड्स में बोलूँगा तो यहाँ पे थोड़ा सा जो टाइम ले रहा है, उतना भी एक्यूरेट तो है पर थोड़ा सा ये टाइम ले रहा है। इंस्टेंट तो नहीं बोल सकते कि इंस्टेंट लॉक कर रहा है, लेकिन काफ़ी एक्यूरेट है। और यहाँ पे आपको जो फेस अनलॉक ऑप्शन नहीं मिल रहा है, पर हाँ अगर आप चाहते हैं इस फ़ोन को परचेज करना तो आप नीचे जाके लिंक पे ताकि इसे आप देख सकते हैं। तो ये थी मेरी छोटी सी रिव्यू इस Nokia 6.1 Plus के बारे में। तो क्या आप चाहते हैं कि 16,000 पे करके आप एक अच्छी बिल्ड क्वालिटी वाले फ़ोन जिसका कैमरा भी मैंने तो अभी तक जैसा चेक किया मुझे अच्छा ही लगा, लेकिन मैं इसका जो वीडियो है वो अगले वीडियो में बनाने की कोशिश करूँगा कैमरा पर।
और जो कैमरा है वो आपको अच्छा मिल जाता है। यहाँ पे फिंगरप्रिंट का ऑप्शन मिल जाता है। USB Type-C है, 3.5 mm ऑडियो जैक है। डिस्प्ले की क्वालिटी की बात करें वो भी अच्छी है। और यहाँ पे जो वेट है इसका काफ़ी लो है। तो क्या आप 50,000 पे करके इसे लेना चाहेंगे या नहीं लेना चाहेंगे? तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको ये फ़ोन कैसा लगता है, कि आप लेना चाहते हैं या नहीं लेना चाहते हैं। अगर आपने हमारे चैनल तक सब्सक्राइब नहीं करते जिससे जरूर सब्सक्राइब करिए। अगर आपका कोई प्रॉब्लम या फिर सुझाव नीचे कमेंट लिखना मिले तो थैंक दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखने के लिए। मिलते हैं आपके वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय।